हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जब भी फ्रिज से मिल्क निकालते हैं फ्रीजर से तो ये कुछ इस तरह से कड़क होता है और वो नीचे से बर्न होना स्टार्ट हो जाता है? अब नहीं होगा। सो ऐड करिए यहाँ पे थोड़ा सा वाटर आप अपने मिल्क वाले बर्तन में, और उसके बाद आप इसे कट करना है। आपको जो फ्रीजर किया था आपने मिल्क को इसमें ऐड कर दीजिए। उसके बाद क्या करना है, स्लो फ्लेम, एक्चुअली स्लो करना है आप अपने गैस को, और वहाँ पे लो फ्लेम पे उसको आप अपने मिल्क को बॉईल होने के लिए रख दीजिए। ये बिल्कुल भी नीचे से चिपकेगा नहीं और बर्न नहीं होगा। सो ज़रूर यूज़ करिए ये यूज़फुल टिप्स। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, स्प्राउट खाना बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशंस होते हैं इसमें एंड फाइबर्स होते हैं, हमारे आइज़ के लिए बहुत ही अच्छा है। मैंने जब स्प्राउट बनाया तो देखिए गाइस, ये एक दिन में बहुत ही अच्छा स्प्राउट बन के रेडी हो चुका है एक्चुअली। तो मैंने यहाँ पे अवन में इसे रखा था, और जब भी आप उसे भिगोएं तो अवन में मैंने इसे रख दिया था भिगोकर, और जब मैंने अवन ओपन करके देखा तो मेरा ये जो मूंग है अच्छी तरह से स्प्राउट हो चुका था। सो ये ज़रूर आप यूज़ करिए, और उसे गर्म जगह पे रखना ज़रूरी है। क्या आपकी भिंडी भी चिपक जाती है? अगर चिपक जाती है तो अब नहीं चिपकेगी। मैंने यहाँ पे लिया है लेमन, और जब भिंडी आधी पक जाए तो उसमें डालेंगे हम 2-3 ड्रॉप लेमन के जूस। तो ज़रूर ऐड करिए यहाँ पे लेमन का जूस, और उसके बाद आपकी भिंडी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। ज़रूर इस्तेमाल करना आप। क्या आपका एग रॉ पूरी तरह से कुक नहीं होता? पूरी तरह से कुक करने के लिए यहाँ पे मैंने डाला है 1 टेबलस्पून सॉल्ट, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बबल्स आ जाते हैं। बॉईल करने का जो सिस्टम होता है, जब आप सॉल्ट डालते हो तो ये पूरी तरह से इवनली कुकड हो जाता है और ये मिनटों में हो जाता है। सो ज़रूर आप इस टिप्स को यूज़ करना गाइज़। क्या आप वाटरमेलन बाहर से लेके आते तो वो बहुत गर्म होती है? यस, बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो एक बाउल लेना है, उस बाउल में बहुत सारा वाटर ऐड कर लीजिए। उसके बाद हम इस वाटरमेलन को उसमें डीप कर देंगे। सो डीप करने के बाद इसे इसी तरह से छोड़ देना है। तो थोड़े टाइम के बाद 10 to 15 मिनट्स या हाफ एन आवर्स आप इसे छोड़ सकते हैं, और इसके अंदर का जो हीट होता है वो पूरी तरह से निकल जाता है, और इससे आप कंज्यूम कर सकते हो सेम डे एक्चुअली। और इसका जो स्वीटनेस होता है वो बरकरार होता है, तो ये मीठापन भी उसका बहुत ही अच्छा होता है। आप इस टिप्स को ज़रूर यूज़ करिए। क्या अनियन कट करते हुए आपकी आंखों से आंसू निकलते हैं तो इस टिप्स को आप ज़रूर फॉलो करिए। एक्चुअली मैंने यहाँ पे अनियन लिया है और इसे अच्छी तरह से छील लेना है। छीलने के बाद आपको क्या करना है, एक बाउल लेना है, उसमें आप उस बाउल में आपको वाटर ऐड करना है। बस इसे अच्छी तरह से छील के सारे के सारे इसमें अनियन डालते जाइए, और जब इसे बाद में आप कट करना स्टार्ट करेंगे, कोई भी शेप में जब भी आप इसे स्टार्ट करेंगे कट करना, तो ये आपके आंखों में आंसू नहीं निकालेगा। और इसी तरह से सारी अनियन को छीलते हुए वाटर में ऐड करते जाइए। ये 100% वर्क करता है गाइस, आप ज़रूर इसे यूज़ करना इस टिप्स को। एंड अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। आपको कैसा लगा मेरा किचन का यूज़फुल टिप्स, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। आपको कौन सा वाला पार्ट सबसे अच्छा ही लगा इसमें से। प्लीज़ हिट द लाइक बटन ऑल्सो, एंड देखते हैं आगे का टिप्स। क्या आपकी चिलीज़ आप जब भी लेके आते हैं तो वो जल्दी जल्दी ख़राब हो जाती है? तो क्या करना है, उसके लिए सिर्फ इस डंठल को तोड़ देना है, चिली से अलग करना है, और उसे बाउल में निकाल के तोड़ते हुए निकालते जाइए, रखते जाइए। उसके बाद एयर टाइट कंटेनर में इसे आप रख सकते हैं, तो आपका जो चिली है वो बहुत टाइम तक लॉन्ग अच्छा रहेगा, फ्रेश रहेगा। बिल्कुल भी कोई घबराने की बात नहीं है। चिली हमेशा ख़राब हो जाती है, तो इस तरह से बाउल में कंटेनर में इसे पैक करके रख दीजिए, और ये काफ़ी टाइम तक आपके फ्रिज में अच्छे से रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। सो आपको कैसा लगा मेरा